फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy A06 एंड्रॉइड मोबाइल फोन में आप अपने मोबाइल फोन के स्पीकर के साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन का फाइल का ऐप है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इस ऐप में नीचे की साइड ऐप्स का ये वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप लिखा है ना, सिस्टम ऐप पे सिलेक्ट करना है। इस पेज में आप नीचे आएंगे तो आपको ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम का ये ऑप्शन सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको नीचे की साइड स्टोरेज का ऑप्शन सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पे क्लियर कैच का ये वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है। इससे आपका कैच के सामने डेटा ये 0 हो जाता है। ठीक है, अब दोस्तों अगला काम ये करना है, आपके फोन का जो स्पीकर है, स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो ध्यान रखिएगा, स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है। ठीक है ना। अब देखिए, यहाँ पर आपको ना मेरे बताए हुए इन तरीकों से आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए इन सभी तरीकों से भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर है ना, सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी, जिसके कारण आपके स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए। ठीक है।